नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गजानन शर्मा और आयाम ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक जो अपन लेकर आए हैं वो है अम्ल वर्षा की परिभाषा, कारण एवं प्रभाव। तो आपने अम्ल वर्षा का तो नाम सुना ही होगा। तो वो कैसे होती है, उससे क्या प्रभाव है और उसके क्या कारण हैं, ये सब अपन डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और शेयर और लाइक कीजिए। देखिए, अम्लीय वर्षा की परिभाषा देखते हैं। अम्लीय वर्षा का वास्तविक अर्थ उस वर्षा ऑब्लिक हिम ऑब्लिक ओला और कोहरा से है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड के अतिरिक्त SO2 और नाइट्रोजन के ऑक्साइड बोले तो NOx हो गया, उसमें NO भी हो सकता है, NO2 भी हो सकता है, NO3 भी हो सकता है। समझ रहे हो? तो ये भी उसमें शामिल हो जाते हैं। तो वो जो वर्षा होती है वो कैसी वर्षा होती है? अम्लीय वर्षा। अब देखो, ये SO2 NO2 या नाइट्रोजन के ऑक्साइड कैसे उत्पन्न होते हैं, उनका कारण है जैसे पेड़ पौधे हैं, उनके जलने से क्या बना? कोयला। और जीव जंतु मर गए, दब गए, तो उनके अंदर दब जाने से क्या बना? पेट्रोलियम, जीवाश्म ईंधन। तो इस प्रकार से ये जब जलते हैं तो SO2 और NO2 गैसें निकलती हैं और वो वायुमंडल में फैल जाती हैं और वो पानी से अभिक्रिया करके अम्ल का निर्माण करती है। ये सारा प्रोसेस कैसे है आपको समझाते हैं। देखो, ये क्या हो रहा है, ये कुछ जल रहा है, ये जल रहा है, उससे SO2 निकला, ये नाइट्रोजन निकला, ये बरसात, ये बादल है, यहाँ से पानी गिर रहा है, पानी गिर रहा है, H2O गिर रहा है ना, ये देखो H2O, ये रहा H2O गिर रहा है। और ये सल्फर के ऑक्साइड और नाइट्रोजन के जो ऑक्साइड है वो ऊपर पहुंच गए। अब क्या होगा, ये सल्फर के ऑक्साइड और नाइट्रोजन के ऑक्साइड पानी के साथ क्रिया करेंगे। देखो SO2 प्लस H2O, तो ये H2SO4 बनाएगा और नाइट्रोजन के जो ऑक्साइड है वो पानी के साथ क्रिया करके HNO3 नाइट्रिक अम्ल बनाएगा। तो इस प्रकार से सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड उत्पन्न हो जाएंगे और जो बरसात होगी, जो पानी होगा, उसमें अम्लता आ जाएगी। तो इसी वजह से इसको क्या कहते हैं? अम्लीय वर्षा। देखो, जरूरी नहीं है कि SO2 जाके ऊपर पानी में मिले। कई बार SO2 सूखा भी किसी चीज़ के साथ मिक्स हो जाता है और नुकसान करता है। जैसे SO2 को चूना पत्थर के साथ मिला दें, SO2 चूना पत्थर अवशोषित कर ले, तो उससे क्या होता है? जिप्सम बनता है और बिल्डिंग में दरारें आती हैं, बिल्डिंग में दरारें आती हैं। समझ रहे हो? इस प्रकार से SO2 जरूरी नहीं है कि ऊपर जाके पानी में ही मिले। अम्ल वर्षा ही वो सूखा भी कई बार अवशोषित हो जाता है। ये जो हो रहा है SO2 चूना पत्थर में अवशोषित करके जिप्सम बनने से दरारें आ रही है, ये अपने ताजमहल में भी हो रहा है। अब देखो जी, आगे बढ़ते हैं। ये आपको समझ में आया होगा क्या पढ़ा है आपने अब तक, कि पानी जो बरसात का जल आ रहा है उसमें SO2 और नाइट्रोजन के ऑक्साइड मिलने से अम्ल बन रहे हैं। आपको मैंने बताया कैसे बन रहे हैं अम्ल, ये H2SO4 HNO3। तो बरसात का जो पानी है वो अम्लीय हो रहा है। इस वजह से जो पानी नीचे आ रहा है वो उसमें अम्लता है, इस वजह से उसको क्या कहेंगे? अम्लीय वर्षा। ठीक है। अब देखो जी, आगे बढ़ते हैं। अब इसका पता सबसे पहले कहाँ चला? तो इसका पता पहले कहीं नहीं था, फिर देखा गया कि इस जो स्कैंडिनेविया है वहाँ के वैज्ञानिकों ने देखा कि वायुमंडलीय अम्ल प्रदूषण तो है, क्योंकि वहाँ झीलों में मछलियों की संख्या बहुत घटने लगी और इन्हें खाने वाले पक्षी भी भारी संख्या में मरने लगे। तो उन्होंने देखा कि कुछ न कुछ तो दिक्कत है। तो स्कैंडिनेविया के वैज्ञानिकों ने सबसे पहले 1972 में अम्ल वर्षा के बारे में पता लगाया था। क्या भारत में भी अम्ल वर्षा होती है? नहीं, भारत में बहुत कम मात्रा में होती है। भारत है, बांग्लादेश है, चीन है, इनमें विकराल रूप से अम्ल वर्षा नहीं होती है। क्यों नहीं होती है? क्योंकि यहाँ जो सॉइल इरोजन ज़्यादा होता है, मृदा का अपरदन ज़्यादा होता है, और यहाँ जो मृदा है वो मिट्टी है वो क्षारीय है। तो वो ऊपर उड़ती है, वायुमंडल में उड़ती है, उसका अपरदन ज़्यादा होता है। तो SO2 और जो नाइट्रोजन के ऑक्साइड है उनके साथ क्रिया करके
चूँकि मिट्टी क्षारीय है, वो अम्लीय है, तो वो उदासीकरण हो जाता है। क्या हो जाता है? उदासीकरण हो जाता है। इस वजह से यहाँ इतना अम्लीय वर्षा नहीं होती है। क्यों? आपने देखा होगा, पढ़ा होगा पहले कि अम्ल और क्षार मिलके उदासीन हो जाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं जी। SO2 शुष्क रूप में अवशोषण होता है, मैंने आपको बता ही दिया, अपना ताजमहल वाला एग्जाम्पल। अब देखो आगे, इससे रिलेटेड क्वेश्चन करने से पहले मैं आपको और बता देता हूँ कि अम्ल वर्षा के नुकसान क्या हैं। कोई कॉपी पेन लेके लिख भी सकता है कि अम्ल वर्षा से जल संसाधन प्रदूषित होते हैं, जिससे जल में रहने वाले जीवों में मछलियाँ सर्वाधिक प्रभावित हुई हैं। अम्ल वर्षा से जंगलों को भी क्षति पहुंचती है। पश्चिम जर्मनी के 3/4 जंगलों को अम्ल वर्षा से ही हानि पहुंची है, और इमारतों को भी अम्ल वर्षा से नुकसान पहुंचा है, क्योंकि SO2 चूना पत्थर द्वारा अवशोषित होकर उसे जिप्सम में बदल देती है, जिससे दरारें पड़ जाती हैं। मैंने आपको बताया भी है भाई अपना ताजमहल के साथ क्या हुआ। अम्ल वर्षा का एक अन्य कुप्रभाव संसारण के रूप में देखा जाता है, जिसमें तांबे की बनी नलियां प्रभावित होती हैं और मिट्टी में से एल्यूमिनियम घुलने लगता है। यही नहीं, सीसा जो प्लम्बोडियम है, PB, कैडमियम तथा पारद HG भी घुलकर जल को जो है जहरीला बनाते हैं। तो इस प्रकार से ये थी अम्ल वर्षा। ये जो नॉर्मल कंपटीशन एग्ज़ाम है इनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, यही क्वेश्चन पहुँचे जाएंगे। और अम्लीय वर्षा से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हैं, वो आप ये देखिए, इनका आंसर मेरे को देना, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। ठीक है, अब आपको मैं बता दूं pH क्या होती है। ये pH बार आ रही है ना, तो ये pH क्या होती है। देखो क्या होता है कि pH जो स्केल होता है उसमें 1 से 14 तक की काउंटिंग होती है। ठीक है, तो 7 जिसका pH है उसको तो मानते हैं उदासीन। क्या मानते हैं? उदासीन। और जिसकी pH 7 से कम है वो है अम्लीय, और जिसकी pH 7 से ज़्यादा है वो क्या है? क्षारीय। तो मैं अगर कहूँ किसी की pH 6 है तो वो अम्लीय है या क्षारीय है? वो है अम्लीय। और pH 8 है तो वो क्या है? क्षारीय। इस प्रकार से दोस्तों आज हमने जो है अम्ल वर्षा के बारे में देखा, और इससे रिलेटेड आपके ये 2 क्वेश्चन और हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। थैंक यू।